फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स पैरों लोगों को, इन लोगों को तरबूज खा रहे। कैसे खा रहे हो टीटू? अरे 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 स्वीटी तुम क्या खा रही हो? अरे फोन को मत खाओ। तो चीबू तो निकाल निकाल के बस फेंक दे रहा है। कैसे चीबू? तो नहाई नहीं कर रहा है फ्रेंड्स। ये देखिए टीटू को तो नहाई का सूझ गया है, उसको नहाना ही सूझ रहा है। ये खाने के लिए चीबू टीटू नहाने के लिए नहीं दिया मैं तुमको तरबूज। नहाने का समय नहीं हो रहा है अभी। अरे भाई खा तो ले। दोस्तों अब इसका क्या करूं मेरे को समझ नहीं आ रहा है। आप मेरे को कमेंट करके बताइए टीटू का क्या करूं मैं। रिश्ता इसमें नहीं कर रहा हूँ। जैसा कि आपको वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टाग्राम में फॉलो कर लीजिए फ्रेंड्स। लोग